अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी वीडियो है क्या शायद कि मक्खियाँ आम भी खाती हैं, आम का रस भी चूसती है। ये देखो मैंने एक्सपीरियंस किया, मैंने तजर्बा किया कि वाक़या ऐसी है। तो ये आप देख रहे हैं वीडियो में, वो आम का रस चूस रही है। आम के पौधे में पोलिनेशन भी करती है, नेक्टर भी लेती है और पोलन भी लेती है। तो आज मैंने ये तजर्बा किया। आप देख रहे हैं, आप आम के गठरी को ज़िया नहीं करनी चाहिए। आप मक्खियों के पास रख सकते हैं, तो उससे वो रस चूस लेगी। ये देख रहे हैं वीडियो में, ये रस चूस रही है। तो आज की मेरी बी कीपर की वीडियो है कि आम की जो गुठलियाँ होती है वो आप शायद ये मक्खियों के पास रखा करें, तो कुछ ना कुछ उनको नेक्टर मिलता रहेगा, वो रस चूसती रहेंगी, अपना प्यास बुझाएगी। ठीक है, तो आप वीडियो में देख रहे हो कैसा ज़बरदस्त सीन है और वो रस चूस रही है। तो इस चैनल को फॉलो करो, सब्सक्राइब करो। थैंक यू।